चल चलना बहिना जाओगी रखूरी के मेला। हर चलता है करने का लगे फुल कराते क्यों का भूखन दिया मैंने फुल कराते 2080 ये डायरेक्ट इधर लगा के तब पूरी हाँ भेज दे रहे हैं क्या सर? काम करेगा तेरे हिसाब से करेगा ठीक है एक तरीका है ये वाले थंबनेल ले ले सर, ये वाले थंबनेल चले बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा। हाँ ये वाले मतलब ये जो है ना बफ ओकरे फूक आना चाहिए, वो वाले थंबनेल के वीडियो भयंकर चले एकदम बेहतरीन। वो थंबनेल ले रहे अच्छा 3-4 वीडियो मतलब कुत्ते भी हाँ नहीं नहीं लगे जब इंसान में नहीं तो ये डीलर अन्ना डीलर हाँ न्यूज़ का तो मॉर्निंग में बहुत कमेंट सुन के चेक करा जाएगा। 4 छत्तीसगढ़िया अन्ना का है अन्ना बन के पूरा कोठिया नहीं छत्तीसगढ़ी बोले छत्तीसगढ़ी तो बोलो तो मान ले वो छत्तीसगढ़ी है अंदर ऊपर है एक नारियल का अंकिता वो जो ऊपर में है लटके, जब भी बोली अपने भाषा के लिए बोली हाँ निकाला होगा। अरे यार कैसा बदतमीज आदमी है यार बस नहीं ना टूरा ना साले नहीं वो फाले पाले की फकत है, सब चीज की फकत है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ भाई ये 1 हफ्ता हो गया नहाए नहीं, पानी देखे नहीं। कौन है एक बार कैमरा मार भैया सामने में कैमरा मार ए हाँ ये दे भैया हाँ खाना बनाते हैं एक हफ्ता से नहाए नहीं, काम के पेट ऊपर कंप्लीट किया जाएगा। ये छोटो हट जा, बता दो
जल्दी लिखना है पर नॉक निकाले लग डाले लग के डाले वो सीधा सब माटी नहीं खन सके